अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू व्लॉग। अच्छा जी, हम जा रहे थे मैच खेलने के लिए, तो मैंने सोचा आपको पहले टीम का इंट्रोडक्शन कराते हैं, फिर रास्ते में आपको सारा कुछ बताएंगे। ये पहले हमारे रसलान भाई हैं जी, अस्सलाम वालेकुम। ये सिर्फ बाल कीपर हैं। इन्होंने सिर्फ बाल बाहर जो होती है ना, जो वो उठा के लानी होती है। यार ऐसे तो ना। नुमान भाई अंडर 16 के प्लेयर, अंडर 16 खेल चुके हैं। क्या हाल चाल है नुमान भाई? सेहत भैया ठीक है? अच्छा जी, ये रेहान भाई भी अंडर 16 खेलते रहे हैं किसी दौर में पिछले साल। अच्छा जी, ये उमर भाई हैं, उमर भाई भी खेलते रहे हैं। और ये वो खाचा है जो कल व्लॉग में नहीं आई थी। अच्छा जी, चलते हैं, फिर आपको आगे मिलाते हैं अपने कप्तान से। और भी 2-3 बड़े नाम आ रहे हैं खेलने के लिए, उनसे भी मिलाते हैं। अच्छा जी, हम निकल चुके हैं अपनी मंजिल की तरफ। नुमान भी चला रहे हैं मोटरसाइकिल। अब जाते हैं, आपको दिखाते हैं सारा रास्ता भी। Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. In this adventure, dreams run deep. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. On this road, every scene's with the light. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. अच्छा जी, हम अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंच चुके हैं। कंप्लीट डेस्टिनेशन पे नहीं पहुंचे, चक के अंदर इंटर हो गए हैं। ये सारी ट्रैफिक चल रही है, ये रोड सीधा चक के अंदर जा रहा है। और क्या कहते हैं, कंप्लीट डेस्टिनेशन पे पहुंच गया। आपको फिर अपने फुटबॉल टीम से मिलवाते हैं। अच्छा जी, अभी पहुंचे हैं ग्राउंड में। ये माहौल है, ये सारी यही लाइटें लगी हुई हैं, ये फ्लड लाइट। ये कर सकता मैंने क्यों फील आ रही है कि आप पहला मैच करे जा रहे हैं। बी पॉजिटिव में पॉजिटिव ही सोच रहे हैं कि आप पहला मैच खेल के जा रहे हैं करे। आहो बाबर आजम इन्हें खेलना है, इन्हें खेलना है। इंशाल्लाह खेलेंगे, हम जीत के जाएंगे। चलो जी, आगे आपको अपनी टीम से मिलवाते हैं। ये है जी पिच, सफाई सुई हो रही है अभी यहाँ पर। ये पूरी लाइटें लूटें लगी हुई हैं। ये हमारे पास अंडर 16 का प्लेयर है, डोमेस्टिक लेवल। कौन सा भाई? भाईजान, अपने स्कूल की तरफ से मैं डिस्ट्रिक्ट खेला हूँ। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह टॉप स्कोरर रहा हूँ। अच्छा, कौन से साल में? 2021 में। अच्छा, और अंडर 19 टॉप 48 खेला हूँ डिस्ट्रिक्ट की तरफ से। अच्छा, लेकिन वैसा परफॉर्म नहीं हुआ कि मेरी आगे सिलेक्शन होती। अच्छा, दोबारा सिलेक्शन हुई तो मैं ओवरेज हो गई। अच्छा, रेहान भाई आप कब के खेले हैं? सर मेरे ख्याल में ये दो तू ऊंचा बोल रहा, तेरी मेहरबानी। मुझे 2 साल हो गए खेले हो। अच्छा अच्छा, अनुमान भाई आपका इतना एक्सपीरियंस है, आप हार्डबॉल खेलते रहे हैं, आपको क्या लग रहा है कि यहाँ पे हमारे साथ क्या होने वाला है? मुझे तो लगता है कि जी अल्लाह दे वाले। ए बी पॉजिटिव, ए की हम जीत एफ पॉजिटिव। एफ पॉजिटिव। मेरा जी पॉजिटिव। जो हार जीत है वो मुकद्दरों की बात है। जी पॉजिटिव इंशाल्लाह जी पॉजिटिव है हमारी। का मेडल लेके मैदान में उतरते हैं। जीतेंगे हम जरूर, लेकिन हमारे पास बैट नहीं है।
अच्छा ये बड़ा प्रैंक हुआ हमारे साथ, हमारे 11 प्लेयर आ रहे थे और बल्ला 1 मिनट लेके आए। अच्छा जी कप्तान पहुंचे हैं, कप्तान से मिलवाते हैं आपको, उनसे पूछते हैं उनका रिव्यू। किन्ने ने 6 जने सी 5 बंदे ले आए, 3 होने 5 जने हां, 4 हो खड़े, एक तो बनाने वाला है। सही है किथे 7 आपका भाई गजब बेइज्जती है। अच्छा जी पहला मैच जीत चुके हैं और कमेटी की तरफ से बताया गया कि दूसरा मैच भी आज ही खेलेंगे और डेरे पे आए चाय पीने के लिए, उसके बाद चलते हैं ग्राउंड। अच्छा जी डेरे पे बैठे थे 2 बजे तक इंतज़ार किया, उन्होंने बताया कि जी मैच कोई नहीं है, व्लॉग को यहीं पे एंड कर रहे हैं। व्लॉग अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।